तो ये है स्प्लेंडर, ठीक है, सिर्फ स्प्लेंडर है, हीरो होंडा स्प्लेंडर, काफी पुराना मॉडल है। और फिर ये था क्या, पड़ा हुआ था घर में, ठीक है, घर में काफी दिन पड़ा हुआ था, दो तीन महीने के करीब पड़ा हुआ था, ठीक है। तो फिर कस्टमर ने लेकर आया, लेकर आने के बाद जब उन्होंने मतलब घर पे किक मारना चाहा तो क्या हो रहा था, काफी घर घर का आवाज आ रहा था, ठीक है। तो फिर कस्टमर ने क्या किया, स्टार्ट नहीं किया, वैसे ही ले आया हमारे पास। ले आने के बाद जैसे कि उन्होंने बताया कि इंजन का काम करवाना है और देखिए क्या आवाज आ रहा है, ठीक है। तो हमने क्या किया, पेट्रोल भी बिल्कुल भी है नहीं था, तो हमने थोड़ा सा पेट्रोल डाला, डालने के बाद स्टार्ट किया गाड़ी को। और इंजन ऑयल को भी एक बार चेक किया हमने, जो कि मैं दिखा देता हूँ। इंजन ऑयल प्रॉपर तरीके से है पूरा, तो देख सकते हो फ्रेंड्स, इंजन ऑयल प्रॉपर तरीके से है पूरा, तो लेवल पे भी है। तो चलिए क्या करते हैं, एक बार इंजन का जो साउंड है वो सुना देता हूँ, और हाइट स्मोक वगैरह आ रहा है या नहीं वो एक बार देख लेते हैं हम। चलिए फ्रेंड्स, देख सकते हो इंजन का जो साउंड है, कर लेते एक बार। तो सुन सकते हो फ्रेंड्स जो इंजन का साउंड है, कैसे साउंड है। और एक बार देख लेंगे व्हाइट स्मोक वगैरह आ रहा है या नहीं। तो व्हाइट स्मोक भी काफी आ रहा है, तो जो व्हाइट स्मोक है काफी ज्यादा आ रहा है। तो फ्रेंड्स जैसे कि सुन ले, इंजन का जो साउंड है काफी घटिया तरीके से साउंड आ रहा है, बहुत ही घटिया तरीके से साउंड आ रहा है, पर इंजन ऑयल काफी बढ़िया है, ठीक है। और फ्रेंड्स चलिए क्या करते हैं, हम इंजन ऑयल को रिमूव करते हैं और इंजन को भी रिमूव कर लेते हैं, ठीक है। पूरा इंजन खोलेंगे और देखेंगे क्या क्या डैमेज है और क्या क्या खराबी हुआ है, और हाइट स्मोक भी आ रहा है, उसको भी हमको बंद करना है। चलिए बने रहिए फ्रेंड्स वीडियो में, और इंजन का साउंड में बनने के बाद दोबारा सुना दूंगा, और क्या क्या डैमेज है वो भी मैं दिखा दूंगा, और कितना खर्चा आया वो भी बता दूंगा एंड में, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, पर जो स्प्लेंडर था, जो काफी इंजन का आवाज आ रहा था, ठीक है, घर घर सा, और उसको हमने रिपेयर कर दिया बढ़िया से, और फुल इंजन का काम हो चुका है, ठीक है। तो हमने क्या किया, सिलेंडर चेंज किया, वाल्व गाइड का काम किया, ठीक है। हाउसिंग जो होता है, क्लच हाउसिंग को भी मैंने चेंज कर दिया पूरा, और किक वगैरह काफी सारा काम हुआ है इस गाड़ी में। गाड़ी आप देख सकते हो बिल्कुल एंड न्यू बन गया, ठीक है। जो प्लास्टिक आइटम था, ठीक है फ्रेंड्स, जो काउल सेट था, जितना भी प्लास्टिक आइटम था उसको हमने चेंज कर दिया। और जो टैंक है, टैंक को हमने क्या किया, नया पेंट करवाया, ठीक है, और स्टिकरिंग करवाया गया, ठीक है, जैसे कि देख सकते हो फ्रेंड्स। और टैंकी का जो स्टिकर है और इसका स्टिकर थोड़ा सा अलग डिफरेंस सा नजर आ रहा है, ठीक है। तो चलिए आप क्या करते हैं, एक बार हम स्टार्ट करके देख लेते हैं और इंजन का साउंड कैसा हुआ है देखते हैं, ठीक है। तो फाइनली हमने स्टार्ट कर दिया, और ट्यूनिंग हमने थोड़ा सा ज्यादा करके रखा है, ठीक है। और इंजन का साउंड मतलब ठीक ठाक है, उतना खास नहीं आया, फिर भी मतलब काफी हद तक सही है, ठीक है। तो फुल इंजन का काम किया है, तो स्प्लेंडर का थोड़ा बहुत इंजन का साउंड इधर उधर हो जाता है, ठीक है। मेरे हिसाब से ये इंजन का साउंड जो है सही है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि इसमें कितना खर्चा आया, ठीक है, खर्चा की अगर बात करें तो इसमें काफी सारा हमने खर्चा कर दिया। और फ्रेंड्स हमने एक बात बताना भूल गया, जैसे कि ये जो चेसिस है ना फ्रेंड्स, जो चेसिस है, चेसिस को हमने पूरा पेंट किया है नया, मैंने खुद कर किया है यहीं पे, ठीक है। पूरा गाड़ी को खोल के एंड मतलब सिर्फ चेसिस रह गया था, उसको हमने बढ़िया से पेंट करवाया, जैसे कि नजर आ रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो एंड चमक रहा है। तो अभी भी गाड़ी में काफी सारा खर्चा है फ्रेंड्स। तो मैंने जो रेट बताया वो लेबर को लेकर है, ठीक है, लेबर को मैंने इंक्लूड किया है। और सामने का टायर जैसे कि देख सकते हो, ये भी अभी गंजा हो गया पूरा, तो इसको भी अगर चेंज कर दे तो बढ़िया है। तो अभी भी थोड़ा बहुत कम है इस गाड़ी में, ठीक है। चेन कवर वगैरह चेंज करना था तो काफी अच्छा होता, तो मैंने चेंज नहीं किया, ठीक है। जो भी है गाड़ी अच्छा लग रहा है काफी ज्यादा, तो देख सकते हो। और पीछे में थोड़ा एक बार मैं दिखा दूं, ये था ओल्ड मॉडल का, ठीक है फ्रेंड्स, सिर्फ स्प्लेंडर का था। मैं दिखा दूं एक बार, ये पुराने वाला था, हमने क्या किया, इसको नया लगवाया। और ये जो ग्लास था, ग्लास भी पुराना वाला था, जैसे कि एक ग्लास था फ्रेंड्स, एक ग्लास को हमने चेंज करवा के नया ग्लास लगवाया न्यू मॉडल का, ठीक है। और काउल सेट वगैरह सारा कुछ चेंज हुआ, सीट कवर हमने नया लगवाया, तो काफी बढ़िया लग रहा है देखने में आप गाड़ी, ठीक है, बिल्कुल नया चमक रहा है। तो फ्रेंड्स इसमें खर्चा आ गया 13,000 के करीब खर्चा आ गया, ठीक है, इंजन को लेकर और सारा सीट कवर वगैरह, काउल सेट वगैरह करने में
13,000 के करीब खर्चा आ गया। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। ठीक है, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों इस वीडियो में कुछ अगर सीखने को मिला तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ज्यादा कुछ मैंने डिटेल में नहीं बताया। और फ्रेंड्स अगर स्प्लेंडर के इंजन के बारे में अगर जानना चाहते हो तो आई बटन में आ रहा होगा या तो मैं एंड स्क्रीन में दे दूंगा। फुल इंजन का वीडियो मैंने डिटेल में बताया हुआ है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स।